हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हो? आई होप ठीक ही होंगे। आप सबकी दुआ से मैं भी ठीक हूँ। तो गाइस, मैं हूँ पम्पा खान और आप सब देख रहे हो पम्पा खान लाइफस्टाइल। तो गाइस, मैं आज एक नया चैलेंज वीडियो लेके आप सबके सामने हाजिर हो गई हूँ, जिसका नाम है उबासी चैलेंज, याओमिंग चैलेंज। तो गाइस, आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करो कि मुझे पहले की तरह सपोर्ट करो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, और जो मेरे चैनल पे नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। स्टार्ट करती हूँ आज का चैलेंज वीडियो। और उबासी चैलेंज एक रिक्वेस्ट चैलेंज भी है और मेरे लिए भी थोड़ा सा आसान है, क्योंकि अभी सुबह का टाइम है, कोई लाइट वाइट नहीं जगा है, कोई लाइट वाइट नहीं जलाया है अभी। सुबह नहीं, मतलब दोपहर का टाइम है, दिन है। तो उसमें भी मुझे उबासी आ रहे हैं और रियल है, क्योंकि बेबी को लेकर पूरे रात जगना पड़ता है, तो मुझे पूरे दिन उबासी आता है। उबासी के साथ साथ आँख से आंसू जैसे पानी जैसे मेरा आ रहा है। तो इसीलिए मैं आ गई हूँ चैलेंज वीडियो करने। तो स्टार्ट करती हूँ आज का चैलेंज वीडियो। बहुत ज़्यादा उबासी आता है। पूरे दिन काम करती हूँ, उसके बाद भी उबासी आता रहता है। कोई कोई बोलते हैं कि काम करो, एक जगह पे बैठे रहो तो उबासी आएगा, ऐसा कुछ नहीं। पूरे रात बेबी जगाता है तो उसको लेकर बैठना पड़ता है, तो नींद कभी पूरा नहीं होता और दिन में भी नहीं होता, क्योंकि क्योंकि हस्बैंड ऑफिस जाते हैं और हम यहाँ पे अकेले ही रहते हैं, हस्बैंड वाइफ और दोनों बच्चे। तो दोनों बच्चे को मुझे संभालना पड़ता है। कभी जैसे छोटा बेबी सो जाता है तो वो तो 10-5 मिनट के लिए सोता है मुश्किल से, ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 मिनट के लिए। ऐसा लगता है मैं भी सो जाऊं, सो नहीं पाती, क्योंकि अब दूसरा बच्चा है और उसको नींद नहीं आती। उसको नींद नहीं आता है। देखो उबासी ले रही हूँ, साथ में आंख में आंसू भी आ रहा है। और अगर 10 मिनट के लिए सो भी जाऊँ ना, नींद तो 10 मिनट में पूरा नहीं आता, एकदम से नींद आ जाता है। एकदम से नींद आ जाता है और बच्चा जग जाता है तो पूरे बॉडी जैसे थरने लगता है, मेरा कांप जाता है। मतलब नींद पूरा नहीं हुआ है, एकदम से कच्चा नींद में ही खुल जाता है। इसीलिए मैं थोड़ा अवॉइड करती हूँ, सोती ही नहीं हूँ। मैं रात को ही जितना सोना है सोती हूँ। कुछ टाइम मैं गोद में रखती हूँ, कुछ टाइम मेरे हस्बैंड रखते हैं, वो जितने टाइम रखते हैं उतने टाइम ही सोती हूँ। आप लोग सोचोगे कि इतना मेकअप कर लिया, लिपस्टिक, आईलाइनर, काजल लगाने के बाद भी उबासी आ रहा है। मैं आपको, आप बिलीव नहीं करोगे मगर सच है, पूरे रात जागने के बाद बहुत ज़्यादा नींद आता है। जितना मेकअप कर लो, नहा लो, कुछ भी कर लो। और आज तो नहीं, आज 2 महीने से, मतलब प्रेगनेंसी में भी मेरा नींद नहीं
नींद नहीं आता था। मैं सोचे सब बेबी हो जाने दो, उसके बाद सोऊंगी। अगर नहीं उसके बाद तो और सोना मुश्किल है। उस टाइम तो अकेले थी और ये भी बड़ी थी, वहाँ पे काम भी नहीं था। मम्मी केयर पे गई थी, वहाँ पे काम नहीं था तो सो सकती थी। मेरा तबीयत खराब के चक्कर में नींद नहीं आता था। अब जब आ रहा है तो बच्चे के चक्कर में सो नहीं पा रही हूँ। कई लोग ऐसे चुटके बजाते हैं, पता नहीं क्यों, मुझे नहीं पता। बहुत खतरनाक नींद आ रहा है। आंख मेरा बंद हो रहा है, ऐसा लग रहा है नींद आ जाएगा। मेरा आंख से आंसू आ रहा है। हाँ, सो भी नहीं सकती, अभी एडिट करना पड़ेगा। उसके बाद जो बेबी है अभी जग जाएगा। तो गाइस, आप लोग पहले जैसा मुझे सपोर्ट और प्यार बनाए रखो। मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, और जो नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और एक प्यारा सा कमेंट करो। आँख में आंसू आ रहा है। तो गाइस, उबासी तो बहुत आ रहा है, पता नहीं सो पाऊंगी या नहीं अभी। वैसे तो काम जितना था कर लिया है काम। मतलब सारा काम तो नहीं कर सकती ना, बीच में मुझे वीडियो भी शूट करना है, तो वीडियो शूट करना आ गई हूँ। इतना काम किया क्या बाद फिर करूँगी बात। मेरा तो पूरे दिन काम चला रहता है। आँख बंद हो रहा है मेरा। बीच बीच में एक एक बहुत लंबा लंबा उबासी आ रहा है। तो गाइस, आप सबको मेरी ये चैलेंज वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना। आई होप अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, जैसे जैसे शेयर करना, और जो मेरे चैनल पर नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो आज का चैलेंज वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं दूसरे नए इंटरेस्टिंग चैलेंज वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो।
खुश रहो, स्वस्थ रहो, सावधान रहो। टाटा, बाय बाय।